सोचो अगर तुम्हारा शरीर इतना साफ होता कि अंदर का दिल तक दिखे तो कैसा लगता। उस जानवर का नाम जानने से पहले वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। उस जानवर का नाम ग्लास फ्रॉग है। इसका शरीर इतना पारदर्शी होता है कि इसके दिल की धड़कन, हड्डियां और पेट सब साफ दिखते हैं। ये ज्यादातर सेंट्रल और साउथ अमेरिका के घने नम जंगलों में पाया जाता है, जहां ये हरे पत्तों पर चिपककर इतना घुल मिल जाता है कि नजर ही नहीं आता। और सबसे मजेदार बात, ये बिल्कुल भी जहरीला नहीं होता। इसका असली हथियार है इसका छलावरण, यानी नेचर का इनविजिबल पावर।